राम राम भाई सारे भैया ने भैया चल पड़े पटारे लिया ट्रैक्टर में तो चलो चलते हैं। चल पड़े हुआ एक तेल गलवा लिया मैं। लो भाई एक तेल गलवा ला फिर चल लो भाई घर पहुंच गए चल लेंगे थोड़ी बार में तो चलो चल। लो भाई पहुंच गए दुकान पर। देखियो भाई गलते हैं टायर या लुक बदल देंगे अभी इसकी तो जल्दी देख लो एक बार। लो भाई खोलूंगा टायर नहीं भी 17 का हाल है भाई पीछे और अगले सिलेक्ट नहीं करे ये तरह भाई जो 11 नंबर है और ये 4 लाइन आ रहे। लो भाई काट देख टायर खोल दिया टायर भी इसका पलटा मरवा था बाहर कटवाऊंगे ना दोनों टायर ना पच लेना है। लो भाई बाहर कटवा दिया टायर। आ गया भाई 17 टायर ये बोल जाओ अपने ट्रैक्टर में। लो भाई एक बगाल दिया टायर साइड का और काट दे रिम बार। लो भाई ये दूसरा टायर आ गया बगाल देंगे। लो भाई बैगे तो नीचा हो जा अपना ट्रैक्टर पर आप होने नहीं देंगे इसमें बड़े टायर डाल लेंगे आगे भी बड़ी आ रहे 11 नंबर का लेंगे भाई। अपन इंस्टाग्राम पर वो भी कराया था उस पर 11 कमेंट ज़्यादा थे और आप शूट भी भाई 11 होंगे तो आगे 11 नंबर का लगा देंगे। पर दिया हुआ देखिए एक बार लुक कैसी आई इसकी पैर लिकट गया सही हो गया ट्रैक्टर तो। लो भाई पकड़ जगायो करनी बाकी भाई कणी गदर चीज होगी 17 गल दे दो झोटा हो गया कति नू और पार का। लो भाई गल गए अपने पिछले टायर दोनों 17 के हरी बागले गलवाऊंगे बढ़िया आड़े एक नंबर के। लो भाई बगले नीचा हो गया तो भाई थोड़ी रेस खोलता है इसकी। लो भाई यो टायर का लगा अपने ट्रैक्टर में भी 11 नंबर का है।
11,016 BKT का। लो भाई देख लो कितना डिफरेंस है। भाई गल के अगले भी टायर बस हवा करनी रहेगी, पिछले अपने गले गए नए काचे गति। तो भाई गल के अपने टायर पिछले भी अगले भी। हाइट देख लो वायु को डर है मुझे, बहुत हाइट है इसकी। बाकी एक नंबर का होगा काम। गल वाले टायर अंकल और ने बढ़िया काम करा भाई, कर दिया काम है भी इसका। और भाई चल पड़े पापा, बाकी एक नंबर का काम होगा भाई। मजे आएगा तो देख लो ऊपर बैठ के किसी पी ला रही। लो भाई चल पड़े घर का नहीं रेस भी खोल थी इसकी, एक पांच जगह यूरो किट किधरिया करती। फुल मजे आ गए भाई, टायर गले बिछा दो। पिकअप चेक करो भाई, भाई गति एक नंबर आता है तो। तू देखो आके देखिए आप रहेगा सौदा तो अपना है। तो भाई बस 6 किलोमीटर रहेगा अपना काम। स्पीड चेक करो। हाँ पहुंच गए जो अपना फार्म है यहाँ। लो भाई पहुंचने वाले बस करा भी चार्जर हो गया एक बार। लो भाई पहुंच गए घर।